अरे प्यारे बच्चों, ये देखो। यहाँ पे तो हल्क अपने ट्रैक्टर की ट्रॉली में सो रहा है। अरे अरे, ये क्या। यहाँ पे तो थॉनस भी अपने ट्रैक्टर की ट्रॉली में सो रहा है। प्यारे बच्चों, ये देखो। ये तो सो रहे हैं, लेकिन ये कंचों को तो हमें ट्रॉलियों में लोड करना है। और ये सो रहे हैं बहुत देर से। बच्चों बच्चों, ये क्या। इनको क्या हो गया है। अरे अरे, ये क्या। यहाँ पे तो दो चोर अपने ट्रक को लेके आ रहे हैं। प्यारे बच्चों, लगता है ये चोर इन कंचों को लोड करके ले जाएंगे। और हल्क भाई साहब और थोनेस भाई साहब यही रह जाएंगे। प्यारे बच्चों, ये देखो। ये चोर तो हमारे कंचों की तरफ आ रहे हैं और इन्होंने तो अपना ट्रक भी मोड़ लिया। प्यारे बच्चों, ये क्या। ये चोर तो इन कंचों को लोड करने आए हैं और ये तो लोग गए। और ये थॉनस और हल्क अपने ट्रैक्टर पे अभी भी सो रहे हैं। चलो चलो बच्चों। अरे अरे, ये क्या। ये लोग तो अपने कंचों को भर रहे हैं। प्यारे बच्चों, ये देखो। इन्हें तो सारे कंचे भर दिए। देखो देखो। अरे अरे। अरे बच्चों, ये क्या। इन दोनों चोरों ने तो सारे कंचे अपने ट्रक में लोड कर लिए। चलो चलो बच्चों, ये क्या। इन कंचों को लेके चले गए, लेकिन ये थॉनस और हल्क अभी भी सो रहे हैं। अरे अरे, ये तो कंचों को लेके चले गए। प्यारे बच्चों, ये कहाँ ले गए हमारे कंचों को। अरे अरे हल्क, जल्दी जल्दी जग जाओ। अरे अरे हल्क, जल्दी जगो। प्यारे बच्चों, थॉनस भी सो रहा है। अरे अरे थॉनस, जल्दी जगो। अरे अरे, ट्रैक्टर पे बैठ जाओ जल्दी जल्दी। उन चोरों को पकड़ने जाना है। अरे अरे हल्क, तुम भी अपने ट्रैक्टर पे बैठ जाओ, क्योंकि हमें भी उन चोरों को पकड़ने जाना है। अरे अरे थॉनस, तुम यहीं रहो अपने ट्रैक्टर के साथ। चलो चलो हल्क, अपने ट्रैक्टर को लेके चलो और उन चोरों को पकड़ के लाना है। जल्दी जल्दी चलो। प्यारे बच्चों, वो चोर तो पता नहीं हमारे कंचों को कहाँ ले गए, और सारे कंचे वो ले गए। और हल्क भाई साहब, अपने ट्रैक्टर को जल्दी जल्दी चलाओ। देखो देखो बच्चों, ये क्या। यहाँ पे तो दो दो ट्रक डले हुए हैं, लेकिन ये ट्रक किसने करा दिए। अरे अरे, यहाँ पे तो कुछ दबा हुआ है। और ये व्हील और ये टेम्पो क्या कर रहा है। अरे प्यारे बच्चों, चलो चलो इस टेम्पो को बना देते हैं। लगता है इसका तो व्हील टूटा हुआ है। लगता है ये कंक्रीट वाला ट्रक है। देखो बच्चों, ये रहा इसका व्हील। चलो चलो इस व्हील को इसमें सेट कर देते हैं। चलो बच्चों, ये देखो। ये तो बनके रेडी हो गया। इसको यहाँ रख देते हैं। लेकिन ये तो छोटी क्रेन मशीन वाला ट्रक है। चलो चलो इसको भी सीधा कर देते हैं। देखो देखो प्यारे बच्चों, ये तो बनके रेडी हो गए। अरे अरे बच्चों, ये देखो। ये तो टेम्पो और टेम्पो की छतरी, और ये मिट्टी के नीचे क्या दबा हुआ है। अरे अरे, चलो चलो इनको बाहर निकाल देते हैं। देखो देखो, इसके भी नीचे कुछ है। अरे अरे, ये तो दोनों टायर हैं। अरे बच्चों, ये तो दो दो टायर है, लेकिन ये क्या। यहाँ पे तो ये टेम्पो की छतरी टूटी हुई है। चलो बच्चों, लगता है वो चोर इन टेम्पो को तोड़ के गए हैं। देखो देखो बच्चों, टेम्पो तो बन गया। चलो चलो इन टायर्स को अपने हल्क भाई के ट्रैक्टर में लोड कर लेते हैं और लेके चलते हैं। पता करते हैं ये टायर किसके हैं और वो चोर कहाँ गए हैं। चलो चलो हल्क। अरे बच्चों, इन ट्रक को यहीं रख देते हैं और ट्रैक्टर को लेके चलते हैं। चलो चलो हल्क, जल्दी जल्दी चलो और उनको पकड़ने आना। प्यारे बच्चों, चलो चलो उन चोरों को पकड़ के जेल में बंद कर देंगे आज तो, क्योंकि हल्क भाई साहब पूरे गुस्से में हैं। देखो बच्चों, ये क्या। यहाँ पे तो दो दो ट्रक के टायर डले हुए हैं। और ये क्या। यहाँ पे तो ट्रक भी पलटा हुआ है। अरे अरे, ये क्या। मिट्टी के नीचे क्या दबा हुआ है। यहाँ तो जेसीबी पलटी हुई है, लेकिन बच्चों जेसीबी के तो आगे के टायर टूटे हुए हैं। और ये क्या। इसके नीचे क्या है। अरे जेसीबी के टायर तो हमारे ट्रैक्टर की ट्रॉली में लोड है। चलो चलो अरे बच्चों, चलो चलो इस जेसीबी के टायर्स को जेसीबी में सेट कर देते हैं और जेसीबी को ठीक करके मिट्टी के नीचे से इन खिलौनों को निकालते हैं। देखो देखो बच्चों, ये तो टॉयज बन के रेडी हो गया। बच्चों, ये क्या। यहाँ पे तो चार चार टायर डले हुए हैं। ये ट्रक के टायर हैं, लेकिन ये क्या। यहाँ तो मिनी ट्रैक्टर मिट्टी के नीचे दबा हुआ है। देखो बच्चों, मिनी ट्रैक्टर तो बन के निकल गया। अरे बच्चों, ये देखो। इस जेसीबी से इस ट्रैक्टर को निकाल देते हैं। देखो देखो प्यारे बच्चों, हमने तो इस जेसीबी से छोटे मेरे ट्रैक्टर को तो निकाल दिया बाहर। अरे इसको भी यहाँ रख देते हैं, लेकिन ये क्या। ये मिट्टी के नीचे क्या दबा हुआ है। अरे बच्चों, चलो चलो इस जेसीबी से इसको भी बाहर निकाल देते हैं।
देखो प्यारे बच्चों, जेसीबी तो बहुत मेहनत कर रही है। अरे अरे, ये तो मिट्टी के नीचे दब गया। अरे ये तो बच्चों की स्कूल बस है। प्यारे बच्चों, ये देखो इसके तो आगे के टायर टूटे हुए हैं। इसको यहाँ रख देते हैं। ये 4 टायर किसके टायर हैं? प्यारे बच्चों, ये रहे लगता है मिनी बस के टायर। प्यारे बच्चों, चलो चलो मिनी बस के टायर को इस बस में सेट कर देते हैं। देखो देखो बच्चों, इनको ठीक कर देते हैं। ये देखो प्यारे बच्चों, लेकिन ये ट्रक पलटा हुआ है। चलो बच्चों, इस ट्रक की ट्रॉली को लगा देते हैं। देखो ये रही इसकी ट्रॉली। अरे बच्चों, इसके नीचे तो एक छोटी ट्रेन डली हुई है। देखो बच्चों, ये रही ये ट्रेन। अरे बच्चों, ये ट्रॉली तो इस ट्रक की ट्रॉली है। देखो बच्चों, बन के रेडी हो गई। अरे अरे, ये टायर तो मोस्ट ट्रक के टायर है। चलो चलो, इन टायरों को तो अपनी ट्रॉलियों में लोड कर लेते हैं और अपने हल्क बाइक को बोलते हैं कि ट्रैक्टर को लेके चले, क्योंकि वो चोर उन कंचों को नाले में फेंक देंगे। प्यारे बच्चों, चलो चलो हल्क भाई साहब, ट्रैक्टर को लेके चलो और जल्दी जल्दी चलो, वरना शाम हो जाएगी। अरे अरे, रुको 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 बच्चों, ये क्या? यहाँ पे तो दो मोस्ट ट्रक टूटे हुए हैं। अरे इनके तो टायर टूटे हुए हैं। और ये क्या? इधर ये चोर तो अपने कंचों को मिट्टी में दबा रहे हैं। अरे बच्चों, ये देखो, इन चोरों ने तो सारे कंचे मिट्टी के नीचे दबा रहे हैं। अरे ये टायर तो मोस्ट ट्रक के टायर है। अरे बच्चों, चलो इन टायरों को निकाल के मोस्ट ट्रक में सेट कर देते हैं। अरे अरे, ट्रॉली तो खुल गई। अरे बच्चों, चलो चलो इन मोस्ट ट्रक को यहाँ रख देते हैं। और ये देखो बच्चों, मोस्ट ट्रक तो बन के रेडी हो गए, लेकिन इन चोरों को क्या सबक सिखाएगा हल्क? चलो चलो हल्क भाई साहब, जल्दी जल्दी आओ और इन चोरों को यहाँ से फेंक दो। अरे बच्चों, ये देखो हल्क भाई ने तो इन चोरों को उठा के फेंक दिया। देखो देखो बच्चों, हल्क भाई ने तो सारे कंचों को बचा लिया। अरे अरे, ये रहे बच्चों कंचे। चलो हल्क भाई साहब, इन कंचों को अपनी ट्रॉलियों में लोड कर लो। प्यारे बच्चों, हल्क भाई की ट्रॉली में लोड कर देते सारे कंचों को। चलो चलो बच्चों, ये देखो बच्चों, सारे कंचे तो लोड हो गए। अरे अरे, चलो इस ट्रैक्टर को लेके चलते हैं और हल्क भाई साहब को क्या ट्रैक्टर पे बैठा देते हैं। देखो देखो प्यारे बच्चों, आज तो ये कंचे बच गए प्यारे बच्चों, वरना ये चोर चुरा के ले जाते। बाय बाय।